सभी को नमन, सभी को ओम। तो कईयों को साल भर सर्दी जुकाम की प्रॉब्लम रहती है, गले में कोई ना कोई दिक्कत आती रहती है, थायराइड, टॉन्सिल, गले की और शिकायतें हो जाती हैं। गले से मतलब गले में कोई ना कोई खराश होती रहती है, एलर्जी होती रहती है, गला खराब हो जाता है, उससे बुखार हो जाता है, आगे दिक्कतें आ जाती हैं, कई दिन फिर गला ठीक ही नहीं हो पाता। तो ये समस्याएं हो जाती हैं। थायराइड हो जाना, थायराइड, टॉन्सिल या और गले की कोई भी समस्याएं हो जाती हैं। तो उसके लिए बहुत ही सरल सा प्राणायाम है, बस उसको करना है, थोड़ा सा सहजता से, बड़े आराम से हो जाता है। तो उसको करेंगे 2-3 बार, सुबह शाम किया तो 2-3 बार कर लिया, बढ़ाकर 10-5 और बार कर सकते हैं, 7 बार 11 बार तक कर लिया, समस्या ज़्यादा है तो ये सारी समस्याएं गले की, थायराइड, टॉन्सिल की या कंठ को सुरीला करने के लिए इसको कर सकते हैं उज्जाई प्राणायाम में। तो ये अपना जिनके ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है, हाई या लो, इस तरह की ब्लड प्रेशर की समस्या रहती है, तो उसके लिए भी ये बहुत सहायक है। तो आम बात की समस्या रहती है तो उसके लिए भी सहायक है। तो बहुत ही सरल है, बहुत ही अच्छे तरीके से हम इसको कर सकते हैं। बस सीखना है इजी, पहले धीरे धीरे थोड़ा कर सकते हैं। मैं सिखाता हूँ, बड़े बहुत सरल तरीके से आपने करना है, इसको करने का प्रयास करना है, सीखना है और उसको करने की कोशिश करनी, करते नहीं है तो करने की कोशिश करनी है, करना है। इसको कैसे करना है, देखो गले को जैसे मुट्ठी बंद करते हैं, ऐसे जैसे मुट्ठी बंद करते हैं ऐसे गले को टाइट करना है। गले को टाइट करके आवाज को अंदर खींचना है। पहले थोड़ा कर लेंगे, जब आने लगेगा फिर इसको पूरा कर सकते हैं। थोड़ा कैसे करना, हमने ऐसे गले को टाइट किया हुआ, आवाज को अंदर खींचते हैं, जैसे खराटे लेते हैं, खराटे की आवाज आती है, जैसे उस तरीके से यहां से आवाज को अंदर को खींचना। देखिए ये सिकुड़ रहा है, गला सिकुड़ रहा है, यहां से आवाज अंदर को जा रही है। देखो बहुत ही सरल है, करके देख लेना। ऐसे अंदर से आवाज को, जैसे बाहर बोलते हैं अंदर को बोलना, हमने ऐसे खींचना। कई बार इसमें खांसी भी आ जाती है तो कोई दिक्कत नहीं है, खांसी आ जाती है, खांसी भी इसका पार्ट ही है, तो खांसी भी कर सकते हैं। तो ऐसे खींचना अंदर को, ऐसे पहले 5-7-10 बार ऐसे थोड़ा कर लिया। जब आने लगे फिर कैसे करना है हमने, फिर इसको लंबा खींचना है। पहले श्वास को बाहर छोड़ना, ऐसे श्वास को बाहर छोड़ दिया, फिर इससे अंदर से खींचा, पूरा भर लिया। फिर ये गले वाला बंद लगा लिया, फिर ऐसे बंद को खोल दिया, दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासिका को बंद करके बाईं से सांस को बाहर छोड़ दिया। इस प्रकार एक बार पूरा देखें इसको, पूरा सांस को बाहर छोड़ा, पूरा भर लिया, बंद लगाया, बंद खोल दिया, दाहिने हाथ के अंगूठे से दाहिने नासिका बंद करके बाईं से सांस को बाहर छोड़ दिया। तो इस प्रकार तो जो इतने सारे समस्याएं हैं गले की, थायराइड की वगैरह के, ठीक हो जाती है। इसमें ध्यान, मेडिटेशन के लिए भी बहुत सहायक है ये। तो अंदर से हमारे चक्रों को जागृत करने में भी हमारी सहायता देता है। तो बहुत ही सरल प्राणायाम है, बहुत ही ज़्यादा लाभदायक है। तो करें, इससे लाभ लें, स्वस्थ रहें, निरोगी रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आनंद में रहें। धन्यवाद।